Morning students, how are you all? Fine? Very good. Are you doing practice work? Are you playing? Which game you are playing? Jumping, running, badminton, cricket, football. Which game? I think cricket is your favorite game. Anna, this is your favorite sport? Okay, nice. आप तो स्टडी भी कर रहे हैं ना, ओनली प्ले तो नहीं हो रहा, प्लेइंग एंड स्टडिंग. ओके, सो लेट्स स्टार्ट अवर क्लास. क्लास फिफ्थ, सब्जेक्ट मैथमेटिक्स, चैप्टर 3, ऑपरेशंस ऑन लार्ज नंबर्स. दिस इज आवर लेक्चर नंबर 8 एंड टुडेज सब टॉपिक्स आर एक्सरसाइज 3D, क्वेश्चंस 6, 8, 9, 10 and revision of tables of 19 and 20. So let's start with our question number 6. Exercise 3D, question number 6. A 5-story shopping complex has 24 shops on each floor. Each shop requires 160 tiles. How many tiles will be required for the entire shopping complex? Let's understand the meaning of the question first. 5-story shopping complex means 5 manzila hai. Ye shopping complex hai. 5 manzil bani hui hai isme. And entire matlab sara. So, what is the meaning of the question now? A 5-story shopping complex has 24 shops on each floor. 5-story shopping complex ki har floor pe 24 shops hai. Each shop requires 160 tiles और हर shop के लिए 160 tiles की requirement है, जरूरत है. How many tiles will be required for the entire shopping complex? तो पूरे shopping complex में अगर tiles लगानी है तो कितनी tiles की जरूरत पड़ेगी? Right? It is clear from the question that we have to do two parts of calculation. One part is first of all, we will calculate that how many tiles are required for one shop. It is given 160. Then how many tiles are required for 24 shops? जब हमें 24 shops में कितनी tile लगनी है ये पता चल जाएगा. It means हमें one story का पता चल जाएगा. और फिर हम निकालेंगे 5 stories का. एक मंजिल के कितने tiles लगेंगे वो निकालने के बाद 5 मंजिल की निकाल लेंगे, राइट? सो लेट्स स्टार्ट आवर सॉल्यूशन. टाइल्स रिक्वायर्ड फॉर वन शॉप 160, ये हमें गिवन है. जब भी हम सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं तो गिवन पार्ट से स्टार्ट करना है. गिवन से ही तो हम रिक्वायरमेंट पे पूछेंगे ना कि हमें क्या निकालना है. टाइल्स रिक्वायर्ड फॉर वन शॉप 160, टाइल्स रिक्वायर्ड फॉर 24 शॉप्स के लिए निकालनी है. देन वी विल मल्टीप्लाई 160 मल्टीप्लाई बाय 24. So 16 multiply 24 we have done. 4 6 are 24. 4 2 carry. 4 1s are 4 plus 2. 6. Second step is there. So cross. 2 6 are 12. 2. 1 carry. 2 1s are 2 plus 1. 3. So 4. 6 plus 2. 8 and 3. 384. And then this 0 will be taken in the product to the right side. So the tiles required for 24 shops 3,800. 40. Now, अब हमें ये पता चल गया कि हमें 24 shops के लिए 3,840 tiles चाहिए और 24 shops one story पे हैं और हमें निकालनी है 5 stories की. Understood? Now, tiles required for a one story shopping complex. Tiles required for a 5-story shopping complex. 5-story shopping complex के लिए 3,840 multiply by 5. So 384 multiply 5, we got 1,920. And then 10 will be written to the right side of the product. So how many tiles are required for the entire shopping complex? पूरे shopping complex के लिए कितनी tiles चाहिए? 19,200. Clear? Now question number 8.
The product of two numbers is 492,723. If one number is 567, find the other number. दो numbers का product हमें given है, one number given है और हमें निकालना है other number. Simple करके देखिए इस question को. The product of two numbers is, दो number का product अगर हमें given है, that is 12. If one number is 3, then find the other number. 12 और one number 3, find the other number. तो 12 को अगर आप 3 से divide कर देंगे, आपको other number मिल जाएगा, that is 4. And you can check your answer, 4 threes are 12. Clear? Means when product is given and one number is given, to find the other number, we will divide. Product of two numbers, 492,723. One number, 567. Other number, 492,723 divided by 567. Clear? Now we will do division. This is dividend, this is our divisor. रफली आइडिया निकाल के देखते हैं कि कहां तक हमें मल्टीप्लीकेशन स्टार्ट करनी है रफ वर्क में. 5 and 4, 4 तो छोटा है, सो टेक टू डिजिट्स नाउ. 49, 5 and 49, 5 9s are 45, 10 567 9s are करके देखते हैं हम रफ कॉलम में, दैट इज 5103, विच इज मोर देन 4927. सो नाउ गो टू 8s are 567, 8s are 4536. Yes, this is correct. We can write down because it is smaller than the given this numeral 4927. So 567, 8s are we will do. Now subtract 7 minus 6, 1. 12 minus 3, 9. 8 minus 5, 3. 4 minus 4, 0. Now we will take 2 here. Now 2 is taken, 3912, 567, 6 are. क्योंकि अगेन आप रफ आइडिया ले सकते हैं, 39, 5 6 are 35, 5 6 are 30, and if you are taking 7 are, it will be 35. लेकिन हमारा नंबर 5 नहीं है, दैट इज 567. तो आप 6 are 7 are रफ कॉलम में निकाल लीजिए, देन यू विल फाइंड दैट 567 6 are इज 3402, विच विल बी रिटर्न हियर. ओके, एंड देन 2 minus 2 0, 1 minus 0 1, 9 minus 4 5, 3 minus 3 0, 510, एंड नाउ 3 विल बी टेकन, इट इज 5103. 567 9 are 5103, divided completely, so remainder is 0. So the other number is 869. It was asked in a question to find out the other number. Clear? Now our question number 9. If a number is divided by 573, it gives 391 as quotient and 305 as remainder. Find the number. समझते हैं क्वेश्चन को. If a number is divided, अगर हम एक नंबर को डिवाइड करते हैं 573 से, तो यह हमें quotient क्या देता है, 391, and remainder देता है 305. तो हमें वो नंबर निकालना है जिसे हम डिवाइड कर रहे हैं. क्लियर? So these are the informations which are given to us. और अभी मैंने बताया कि given parts हम start करेंगे अपने solution. Divisor is given 573, क्योंकि इससे हम divide कर रहे हैं. Quotient is given 391, remainder is given 305, and हमें निकालना है dividend. You know that formula, how to find out the dividend? Easy. So our formula is there, dividend is equal to divisor multiply quotient plus remainder.
here is our formula. बेटा इन चार आपके पास थिंग्स है, वन डिविडेंड, टू डिवाइजर, थ्री क्वेश्चन एंड फोर रिमाइंडर. अगर इन चार में से कोई भी थ्री हमें गिवन है तो हम फोर्थ इजिली निकाल सकते हैं. लाइक इन आर क्वेश्चन, डिवाइजर इज गिवन, क्वेश्चन इज गिवन, रिमाइंडर इज गिवन, सो वी कैन कैलकुलेट डिविडेंड. ओके, डिवाइजर 573 मल्टीप्लाई क्वेश्चन 391 प्लस रिमाइंडर 305. 573 मल्टीप्लाई 391, फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल मल्टीप्लाई विद 1. 573 मल्टीप्लाई 1 विल बी 573 ओनली, देन मल्टीप्लाई साइन, सेकंड स्टेप इज देयर ना, 573 मल्टीप्लाई बाय 9 यू विल गेट 5157. सो राइट हियर, स्टार्ट फ्रॉम वन्स प्लेस, 7515. देन थर्ड स्टेप इज देयर, सो 2 मल्टीप्लाई साइन, 2 क्रॉस विल बी देयर, जीरो भी लगा सकते हैं आप यहां पे. नाउ 573 मल्टीप्लाई बाय 3, राइट, 1719. नाउ वी विल डू एडिशन, 3 7 प्लस 7 14, 4 1 कैरी, 5 प्लस 5 10 प्लस 9 19 प्लस 1 20 0 2 कैरी, 1 प्लस 1 2 प्लस 2 4, 5 प्लस 7 12 2 1 कैरी, 1 प्लस 1 2 प्रोडक्ट वी हैव डन. नाउ वी विल डू एडिशन, रिमाइंडर वी विल एड इन दिस प्रोडक्ट. सो 305 इज द रिमाइंडर, 3 प्लस 5 8, 4 प्लस 0 4, 0 प्लस 3 3, 4 2 2. सो वी गॉट अ डिविडेंड, दैट इज 2,24,348. कैलकुलेशन पार्ट करने के लिए आपको कोई लास्ट पेज पे, अपनी नोटबुक के लास्ट पेज पे या रफ शीट लेकर के अभी नहीं करना है, आपके पास नोटबुक है, देन डू ऑन दैट सेम पेज, राइट साइड पे आप कैलकुलेशंस करते रहिए एंड हियर यू विल पुट द वैल्यूज. नाउ हियर इज आवर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10. व्हाट शुड बी एडेड टू 4,59,684 सो दैट इट बिकम्स एग्जैक्टली डिविजिबल बाय 187. क्वेश्चन से ये बात तो पता चल गई कि ये नंबर एग्जैक्टली डिविजिबल नहीं हो रहा, क्योंकि क्वेश्चन में व्हाट शुड बी एडेड, इस गिवन नंबर में क्या ऐड करें कि ये 187 से पूरा डिवाइड हो जाए. इट मींस पहले हम डिवीजन करके चेक करेंगे कि हमारा रिमाइंडर क्या बचता है. ओके, सो टू फाइंड द रिक्वायर्ड नंबर फर्स्ट वी विल डिवाइड. This is our dividend and this is divisor. So 187 twos are 374. Now 9 minus 4, 5. 15 minus 7, 8. 3 minus 3, 0. Now you will take 6. 187 fours are 748. Now 16 minus 8 subtraction will be there. 16 minus 8, 8. 4 minus 4, 0. 8 minus 7, 1. Now next number you will take 8. It is 1,088. 187 fives are. Yeah, prof, me multiply karke dekh lenge, okay? 935. Fives are, it is 935. Now 8 minus 5, 3. 8 minus 3, 5. 10 minus 9, 1. Next number is 4. 187 eights are 1,496, right? Now 14 minus 6, 8, 12 minus 9, 3, 4 minus 4, 0, 1 minus 1, 0. Now we have done division. We got a remainder 38. Question tha ki, kya tha hamara question? What should be added? Kya add karein? कि नंबर 187 से एग्जैक्टली डिवाइड हो जाए. क्लियर? तो अब हमारा रिमाइंडर बच रहा 38. अगर हमारा रिमाइंडर यहां पे 38 नहीं होता तभी हमारा एग्जैक्टली डिविजिबल माना जाता. 187 और 38 का अगर हम डिफरेंस निकाले हमें पता चल जाएगा कि ये नंबर कितना कम है, राइट?
सो अब हमने क्या करना है, डिवाइजर में से रिमाइंडर को सब्ट्रैक्ट करना है 149. अगर ये 149 हम 459,684 में ऐड कर देंगे तो हमारा नंबर एग्जैक्टली डिविजिबल हो जाएगा. क्लियर? आप इसी सेम क्वेश्चन को एक छोटे से एग्जांपल से समझो, नहीं तो आपको ये डिफिकल्ट लग रहा होगा, मुझे मालूम है. सपोज करते हैं हमारे को नंबर लैक्स में है, हम उसको छोटा नंबर कह लेते हैं, कि 49 में क्या ऐड किया जाए कि वो नंबर 5 से एग्जैक्टली डिविजिबल हो जाए. अंडरस्टूड? तो फर्स्ट स्टेप डिवीजन, हमने किया डिवीजन 49, 5 से डिवाइड किया एंड 5 9s are 45, रिमाइंडर इज 4. हम चाहते हैं कि हमारे यहाँ रिमाइंडर कुछ भी ना हो ताकि एग्जैक्टली डिवाइड हो जाए. अगर बेटा यहां हमारा 4 की जगह 5 आ जाता तो इट मीन्स ये 5 10s are 50 हो जाता और रिमाइंडर 0 हो जाता. क्लियर? तो 4 है, डिवाइजर 5 है, डिवाइजर से कितना कम है, 5 minus 4, 1 लेस है. 1 शुड बी एडेड इन 49 सो दैट इट इज एग्जैक्टली, इट शुड बी एग्जैक्टली डिविजिबल बाय 5. अब आया समझ में, क्लियर हुआ ना? यानी कि जो हमारा रिमाइंडर है उस रिमाइंडर को हमें सब्ट्रैक्ट करना है डिवाइजर से. दैट इज आवर रिक्वायर्ड नंबर. इतने बिग क्वेश्चन को मैंने इतना छोटा सा करके समझाया, अब आपको समझ में आ गया होगा. ओके बेटा, सो 149 शुड बी एडेड टू 4,59,684 सो दैट इट बिकम्स एग्जैक्टली डिविजिबल बाय 187. क्लियर बेटा? क्वेश्चंस हम थोड़े थोड़े ले रहे हैं, 3-4 क्वेश्चंस ले रहे हैं, उनसे ज्यादा नहीं ले रहे हैं हम. एंड होमवर्क ऑल्सो वेरी लेस वर्क इज देयर, ताकि आपको समझ में आ जाए. ओके, तो आप रिवीजन करते रहिए, जो लेक्चर है उसको रिवाइज करिए, देन होमवर्क करिए. क्लियर बेटा? नाउ वी विल रिवाइज टेबल, टेबल ऑफ 19 19 1s are 19 19 2s are 38, 19 3s are 57, 19 4s are 76, 19 5s are 95, 19 6s are 114, 19 7s are 133, 19 8s are 152, 19 9s are 171, 19 10s are 190. And now table of 20. 20 की टेबल और 10 की टेबल आपकी फेवरेट टेबल है. जल्दी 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 आप भूलते जाते हो, मिस्टेक करते हो टेन्स पे, है ना? लेट्स रिवाइज. 21s are 20, 22s are 40, 23s are 60, 24s are 80, 25s are 100, 26s are 120, 27s are 140, 28s are 160, 29s are 180, 20 10s are 200. Now homework. Your homework is solve question 2, B and E parts of exercise 3C in maths practice notebook. Third C exercise के second question के D और E parts आपको practice notebook में करने हैं. Here is your question number 2, D and E parts. Right? Now it's time to do homework discussion. Homework discussion of lecture 7. Your homework was question number 1, H, I and J parts. So open your practice notebook. Yes, very fast. Take your pen, pencil, pen or pencil in your hand. H part. The question was given to us. 10,005 multiply 900. 10,005 multiply 900 will become 10,005 multiply 9 multiply 100. Then 10,000 multiply 9, 90,000, 45 multiply by 100. So, आपने directly product में right side में 2 zeros put कर देनी है. So, your answer is 90,04,000.
500. I part 2979 multiply by 4000. 2979 multiply 4 multiply 1000. अब इसको हमने 4 से मल्टीप्लाई करना है, 11916 एंड देन मल्टीप्लाई बाय 1000, सो पुट 3 जीरोस टू द राइट साइड. आंसर 1,19,16,000. करेक्ट. एंड हियर इज योर जे पार्ट, 4497 मल्टीप्लाई 9000. अब 9000 को ब्रेक करिए, 9 into 1000, राइट. इट मीन्स 4497 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे, राइट. आफ्टर मल्टीप्लीकेशन 40473 मल्टीप्लाई बाय 1000. सो 40473 प्रोडक्ट आपने लिखा एंड देन पुट 3 जीरोस टू द राइट साइड. सो आवर आंसर इज 4,04,73,000. दैट्स ऑल फॉर टुडे. बाय बाय.